हेलो दोस्तों, आपको स्वागत है। देखिए, आप देख पा रहे हैं इंटेक्स का हमारे स्पीकर है जो कि 4.1 स्पीकर है। ठीक है, मैं आपको यहाँ पीछे दिखा देता हूँ इसकी फ्रंट पैनल में। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे दो वॉल्यूम लगे हुए हैं, एक 6 पिन का है और एक 3 पिन का है जो कि हमारा बेस का है। ठीक है, तो आप यहाँ पे फोकस करेंगे। मैं यहाँ पे ट्वीज़र लेता हूँ, ट्वीज़र से बता दूँ। देखिए, ये जो 3 पॉइंट देख रहे हो ये हमारे बेस वॉल्यूम के हैं और नीचे वाले जो है हमारा वॉल्यूम का है। ठीक है, तो इसमें हमारी लो साउंड देखने को मिल रही है, प्रॉब्लम है स्लो साउंड का। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों ऐसी जानकारी के लिए। तो दोस्तों, इसमें हमारी प्रॉब्लम यही है, बस ये हमारा वॉल्यूम शॉर्ट करने पर वॉल्यूम हमारी आ जाती है। तो हमें जो दोनों वॉल्यूम है हमको उसको चेंज कर लेना है। ठीक है, चेंज करने का सोल्यूशन हो जाएगा। वीडियो लाइक कर दे।